आओ मासी, तुम्हें किसके बारे में जानना है बताओ अरे बापा हमें किसी के बोला था के, जाड़वे के नीचे एक साधु आया है। तो देखना तो देखना हो, तुम देखा के आओ अपना हाथ अच्छा तो बापा आप क्या क्या देखते हो अरे मासी अभी तो हम सब कुछ देखता है तुम्हें क्या दिखाना है वो बोलो हाँ तो बाबा मेरे के हाथ देख के बतावे तो के मेरे के जिंदगी में ना है। तो सुनो बेटी तुम्हारे हाथ में लिखा है कि तुम्हारी जबान बहुत लंबी है उसे छोटी रखा करो क्योंकि आगे चल के कोई काट ना डाले और लिखा है कि तुम सबके साथ झगड़ा बहुत करती हो थोड़ा झगड़ा कम किया करो

अभी तुम सब फेविकोल चोटाड़ के नीचे बैठ जाओ अबे साधु बाबा इसके छोड़ो ने मेरे के बोलो ने अरे तुस के हाथ में तो कितना लिखा है मेरा बता बता के जबड़ा दुखने लगा अभी तेरे के हाथ में हमें नहीं बताएगा मैं थक गया तेरे को बताते बताते अभी बेटी तुम साइड में चली जाओ बाद में तुम्हें बुलाता हूँ मैं अबे सुनो पाखड़ी वाले बाबा तुम्हारे बहुत बड़ी जमीन है खेती करते हो तुम और तुम्हारा तुम्हारे वहाँ काम करने के लिए जो भी मजदूर आते हैं उसको तुम पैसा कम देते होता ना अबे ना, वो तो वो खोटा मत बोलो वरना मैं तुम्हारा मोटा फेर रख देगा अरे बाबा ई बदाई सोड़ी के मेरे के आगे बतावी के आगर जाए के मेरे पास पैसा कितना है से एली भूतड़ी आ डोहा ने पैसा नु जोइन क्या जाऊ है से अटली उमरे पैसा नी भूख तो जोइन ने अरे पागड़ी वाले बाबा अभी तुम जाके साइड में बैठ जाओ बाद में तुम्हें मैं बताऊंगी कि पैसा कितना हो गया तुम्हारे पास अभी मैं उस बेटी का हाथ देखेंगे ही एला तुमने कहूं छू आ भूतड़ी ना पेट नी होत आ आज जो रवा एवी लागे लुस्सी ती एमा ए लावरी ना पेट ना लुस्सी ना, ना मैंने तुमको चुपचाप बैठने को बोला नकर मैं हाथ नहीं जोवा अभी मेरे को गुस्सा आएगा तो मैं अपने गुफा में चला जाएगा फिर आज देखने तुम्हारा बाप भी नहीं आएगा इधर